हेलो फ्रेंड्स, लंडन कैट्स में आप लोगों को स्वागत है। आज हम बताएंगे आप लोगों को, अगर आपका लैपटॉप या कंप्यूटर में आपका साउंड नहीं आ रहा है, आपने हेडफोन लगाए हुए हैं और साउंड्स नहीं आ रहे हैं लैपटॉप या कंप्यूटर से, तो उसे कैसे ठीक करें। तो चलिए आपको बारे में बताते हैं। सबसे पहले विंडोज़ में जाकर आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है कंट्रोल पैनल। तो जैसे ही आप कंट्रोल पैनल ओपन करेंगे तो कंट्रोल पैनल पे सबसे पहले आपको जाना है। यहाँ पे आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे आपको हार्डवेयर एंड साउंड का ऑप्शन आएगा, तो इस पे आपको क्लिक करना है। तो आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि साउंड्स एक ऑप्शन है। तो साउंड्स पे जाकर आपको मैनेज ऑडियो डिवाइस पे आपको क्लिक करना है। तो आप इस पे क्लिक करेंगे, आपका एक ग्रीन साइन नहीं है तो आपको इस पे राइट क्लिक करके आपको यहाँ पर अनेबल का ऑप्शन आएगा। अगर आप ग्रीन सिंगल नहीं देता है तो यहाँ पे आपका अनेबल का रहेगा। तो मेरी अनेबल ऑलरेडी की हुई है, यहाँ पे डिसेबल का इसे छोड़ देना है। तो फिर आप अनेबल कर लीजिएगा और ओके कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आपको प्रॉपर्टी में जाना है, प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। प्रॉपर्टी में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास रियल टैग हाई डेफिनेशन ऑडियो ड्राइवर है। तो आप अगर आपके पास ये लैपटॉप में नहीं आ रहे हैं, कंप्यूटर में नहीं आ रहे हैं, तो आप सबसे पहले इसको ड्राइवर को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जब आ जाएगा तो आप यहाँ पे ओके कर देना है। तो चलिए अब इसके बारे में हम बताते हैं। फिर इसके पास आपको लेवल में जाना है। लेवल में आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप अपना लेवल खुद रख सकते हैं। रियल टेक ऑडियो डिवाइस 70 100 आपको जितना करना हो उतना कर सकते हैं, या अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। माइक्रोफोन को और बढ़ा भी सकते हैं। तो इस तरह से बढ़ा के आप जैसे ही ओके करेंगे, ओके हो गया। अब थोड़ी बहुत एडवांस में भी हम आपको दिखा देते हैं कि एडवांस में जाकर आपको क्या करना है। एडवांस में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 24 बीट और 48,000 हेगावाट स्टूडियो क्वालिटी। तो जिस क्वालिटी में आपको चाहिए उस क्वालिटी में आप कर सकते हैं। मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद आप ओके कर दीजिए। ये आपका काम हो गया। और अब इसके बाद आपका आने लगेगा साउंड। और एक बार आप सिस्टम को अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। रीस्टार्ट करने के बाद आपका आवाज आने लगेगा। अगर इसके बाद भी नहीं आता है तो 2% 3% ऐसे चांस होते हैं कि आपका शायद खराब हो गया होगा। आपके जो अंदर का साउंड है वो खराब हो गया, तो आप जाकर वहाँ हार्डवेयर आप चेंज करवा दे सकते हैं। तो इस तरह से करते हैं। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। थैंक यू सो मच।